आज मुझे लग रही थी जोरदार भूख, तो मैं गई अपने किचन में। तो मुझे ध्यान आया कि आप लोग कह ही रहे हो कि आटा सीरीज शुरू करो, तो मैंने आटा सीरीज शुरू करने के लिए आटे का नाश्ता बना लिया। अब जब मैं नाश्ता बना ही रही थी, उतने में बजी डोरबेल। मैं जा रही थी दरवाजा खोलने कि मेरे से पहले दौड़ करके मेरी दादी दरवाजा खोलने चली गई। तो मैंने देखा सामने वाला बबलू आया है। तो वो आया था दादी से आशीर्वाद लेने, क्योंकि उसका आज एग्जाम था। तो दादी ने उसे खूब भर भर कर आशीर्वाद दिया और उससे पूछा कि उसने कुछ खाया है कि नहीं। उतने में बबलू ने कहा नहीं, आज उसे कुछ नहीं खाया। तो दादी गई किचन में, तो मैं भी दादी के पीछे पीछे चली गई। तो मैंने क्या देखा, मेरी दादी मेरा नाश्ता उठाकर बबलू के टिफिन में पैक कर रही है। तो मैंने तो दादी को नाश्ता देने से साफ मना कर दिया कि मैं उसे कुछ नहीं दूंगी। तो उतने में ही दादी की ममता मेरे